नेपाल से जो आ रही वो जान लीजिए। नेपाल के रसुआ जिले से गुजरने वाली कोशी और त्रिशूली नदी में अचानक भीषण बाढ़ आ गई है और बड़ी तबाही मची है। बता आपको ये दें कि तिब्बत की ओर से ये पानी आया, बिना किसी पूर्व सूचना के एकदम से पानी छोड़ दिया गया भारी मात्रा में, जिसकी वजह से जो निचले इलाके हैं वो डूब गए। जल प्रलय जैसी स्थिति है। आप ये तस्वीरें देखिए, आप देखकर हैरान हो जाएंगे। इतने बड़े पैमाने पर पानी एकदम से छोड़ दिया गया। सूखी पड़ी नदियों में इतना पानी एकदम से आ गया, बिना किसी बारिश के, बिना किसी मानसून वाली स्थिति के इतना पानी छोड़ा गया। जल प्रलय सालों से तिब्बत की तरफ रोके या नियंत्रित किए गए पानी के इस तरीके से अचानक बेकाबू होना, बहाव से सुरक्षा एजेंसी सतर्क हो गई हैं। अंतर्राष्ट्रीय और कूटनीतिक गलियारों में अब यह सवाल तेजी से गूंज रहा है कि क्या नेपाल को इस जल आपदा में धकेलने के पीछे चीन की कोई बड़ी रणनीतिक साजिश तो नहीं। हालात की भयावहता को देखते हुए नेपाल सरकार ने पूरे इस प्रभावित क्षेत्र में हाई अलर्ट घोषित कर दिया है। आधिकारिक स्तर पर राहत और बचाव कार्यों के लिए आपातकालीन कदम उठाए जा रहे हैं। नेपाल सेना, सशस्त्र पुलिस बल और नेपाल पुलिस की टीमों को सीधे जमीनी बचाव कार्य में उतार दिया गया है। प्रभावित क्षेत्रों में मदद के लिए अन्य जिलों से भी अतिरिक्त बल भेजा गया है। संभावित हवाई रेस्क्यू के लिए सरकारी और सेना के हेलीकॉप्टरों को प्रभावित इलाकों में रवाना कर दिया गया। इसके साथ ही काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें हो रही हैं। बता आपको ये दें कि चीन का वाटर बम, जिसकी संभावना ज़्यादा है, वो बहुत ज़्यादा हैरान करता है कि एकदम से कैसे जो डाउन स्ट्रीम है, जो निचले इलाके हैं, वो कैसे जो है इस प्रकार से तटीय इलाकों में पानी, जल सैलाब। ये जरा आप इन तस्वीरों को देखिए। क्षेत्रीय शक्ति संतुलन, नेपाल की आंतरिक राजनीति के बीच तिब्बत की ओर से अचानक आए जल सैलाब महज एक इत्तेफाक है या वाकई में चीन का जानबूझकर दिया गया कोई रणनीतिक संदेश? इसकी जांच की मांग उठने लगी है। स्थिति की समीक्षा, आगामी कूटनीतिक कदम तय करने के लिए काठमांडू में एक उच्च स्तरीय आपातकालीन बैठक बुलाई गई है। प्रशासन ने सभी नागरिकों से सुरक्षित और ऊंचे स्थानों पर जाने के लिए कह दिया है। लेकिन बड़ी खबर जो है, ये जो तस्वीरें हैं वो अपने आप में डरा दें किसी को। ये तस्वीरें आप देखिए, ये इतना ज़्यादा, इतने बड़े पैमाने पर पानी। नेपाल के रसुआ जिले में अचानक आई ये भीषण बाढ़, तबाही का मंजर है। आप देखिए जरा किस प्रकार से कोशी नदी का जलस्तर एकदम से बढ़ने लगा। तटीय इलाकों में किस प्रकार से जो जल विद्युत परियोजनाएं हैं नेपाल की, इवन जलमग्न हो गई, वो टूट गई हैं। स्थिति की गंभीरता को देखते हुए स्थानीय प्रशासन ने त्रिशूली नदी के निचले इलाकों में रहने वाले लोगों को सतर्क रहने की चेतावनी जारी की है। लेकिन ये बहुत गंभीर मामला है। बता आपको ये कि तटीय इलाकों में तेजी से रेस्क्यू शुरू हुआ है, लेकिन समस्याएं रेस्क्यू ऑपरेशन में भी बहुत ज़्यादा आ रही हैं। बताया तो ये भी गया कि रेस्क्यू के लिए भेजे गए जो हेलीकॉप्टर्स हैं उनको भी वापस काठमांडू जाना पड़ा, क्योंकि हेलीपैड जो था जहां पर इसको उतरना था हेलीकॉप्टर को, वो तक बह गए हैं। बाकी आप देखिए, ये पानी, ये जलजला है, ये तिब्बत से आई बाढ़ है या चीन की तरफ से की गई कोई साजिश, ये अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण और बहुत बड़ी विपदा इस वक्त नेपाल झेल रहा है। आप इन तस्वीरों को देख सकते हैं। नेपाल के मोटेकोशी त्रिशूली में भीषण बाढ़ और तबाही। सुबोध हमारे संवाददाता कनेक्ट हो रहे सीधा नेपाल से, हम उनसे जुड़ेंगे, उन सब चीजों को समझने की कोशिश करेंगे। सुबोध, तटीय इलाकों में तेजी से रेस्क्यू शुरू हो गया है, लेकिन ये स्थिति बनी क्यों? अभी की क्या सिचुएशन है, आप जो अपडेट बता पाए हमारे दर्शकों को? जी, आपको बता दें कि जिस तरह से सुबह में भोटे कोसी जो नदी है, तिब्बत से लगी हुई सीमा बताया जाता है, उस सीमा से अचानक से इतने बड़े पैमाने पर बाढ़ आना और त्रिशूली सहित 5 जिलों में बाढ़ का खतरा मंडरा गया। अब तो 5 जिलों में बाढ़ पहुंच चुकी है। वहां हजारों की संख्या में लोग बेघर हो चुके हैं। अभी तक बताया जा रहा है कि सैकड़ों लोग जो है लापता है। इसमें 16 पुलिसकर्मी भी, अभी थोड़ी देर पहले का अपडेट है, 16 पुलिसकर्मी भी लापता बताए जा रहे हैं। और नेपाल सरकार जो है, बालिन सरकार एवं गृह मंत्री दोनों बार बार सभी
देशवासियों को संबोधन करके अपना प्रेस विज्ञप्ति और सोशल मीडिया से भी अपना अपील कर रहे हैं कि सभी लोग ऊंचे स्थान पर जाए और सुरक्षित रहें। वहां आपको बताते चले कि 17 हेलीकॉप्टर सेनाओं के द्वारा रेस्क्यू में लगाया गया है और वहां के जो आपदा प्रबंधन के टीम के द्वारा भी अभी लगातार रेस्क्यू किया जा रहा है, जिसमें कई की जानें भी बचाई गई है। अब ये बात सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि जो तिब्बत से जो भोटे कसी का जो लगाव था, सीमा था नदियों का, उस नदी पे वर्षों से जो पानी नहीं आया, आखिर अचानक कहां से इतने बड़े मात्रा में पानी छोड़ा गया, जिसके लेके अभी बहुत ही चिंतनीय विषय है। और ये भी इनकार नहीं किया जा सकता कि चीन की बड़ी चाल हो सकता है। जी प्रद्युमन। सुबोध, ये भी अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण है कि अभी तो कोई मानसून की स्थिति है नहीं, ना कोई इतनी ज्यादा बारिश, उसके बावजूद इतना सारा पानी आया। क्या कोई वजह अब तक बताई गई है प्रशासन के द्वारा या शासन सरकार के द्वारा कि भाई इस वजह से ये स्थिति बनी है, हम इस पर कंट्रोल कर लेंगे? एक चीज, दूसरी चीज ये कि इंफ्रास्ट्रक्चर डैमेज कितना हुआ है? कई हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट हैं, क्या उनको भी नुकसान पहुंचा? क्योंकि ऐसी खबरें आ रही कि वो भी बह गए हैं, कई हेलीपैड बह गए। ये स्थिति बहुत ज़्यादा विकराल होती जा रही है। ये ज़रा बताइएगा कि कितना डैमेज हुआ है इस एकदम से आए पानी की वजह से। नेपाल सरकार अलर्ट पर है, सेना अलर्ट पर आपने बताया, लेकिन ये कितना महत्वपूर्ण हो जाता है चीज़ों को समझना कि डैमेज कितना हुआ है और कितने लोग प्रभावित है, कितने लोग अभी फंसे हुए हैं जिनको बचाने का प्रयास जारी है। बिल्कुल, आपको बता दें प्रद्युमन की जिस तरह से नेपाल नेटवर्क एरर है, कुछ आवाज़ नहीं आ पा रही उनकी, कुछ फ्रीज हो गया, लेकिन हम फिर से जुड़ने की कोशिश करेंगे सुबोध से। लेकिन बड़ी खबर जो है वो यही है कि नेपाल में स्थिति आउट ऑफ कंट्रोल हो गई है। अब चीन की कितनी बड़ी ये साजिश है, क्योंकि पानी का कोई ऐसा माहौल था नहीं, जो नदियां सूखी थी वहां पर एकदम से इतना पानी आ गया जैसे कोई बांध टूट गया हो। हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट जो है नेपाल के, उसको बहुत बड़े पैमाने पर नुकसान हुआ है, गांव के गांव बहे जा रहे हैं। सिचुएशन ये है कि सरकार अपील करे कि ऊंचे इलाकों में तुरंत पहुंचे, क्योंकि चीज़ों को संभालना मुश्किल हो रहा है। ये तस्वीरें आप देख सकते हैं, नेपाल के बोटीकाशी, तिब्बत से आई बाढ़, चीन की साजिश है क्या, इन तमाम चीज़ों पर खैर सरकार जवाब देगी। लेकिन ये पानी जरा आप देखिए, ये पानी आप देखेंगे, ये देखकर ही आदमी सिहर उठे। इतने बड़े पैमाने पर ये सारे डाउन स्ट्रीम एरियाज हैं, निचले इलाके, वहां पर इस तरीके से पानी आया कि लोगों को संभलने तक का मौका नहीं मिला है। आप ये तस्वीरें देखिए, ये पानी है, आपको धुआं नजर आ रहा होगा, ये पानी है। और इतने बड़े पैमाने पर ये पानी जो आया है तटीय इलाकों में, वो बहुत ज़्यादा लोगों को परेशान कर रहा है। लेकिन ये देखने वाली बात है कि इस बाढ़ के पीछे की मुख्य वजह क्या है।